तो नूना, आज हम क्या बनाने वाले हैं? एक क्यूट सा पपी पॉप। फोल्डिंग सरप्राइज। यस। सरप्राइज ड्राइंग। हाँ। तो उसमें क्या करना है अपन को कि अपना पेपर ऐसे किनारे किनारे से फोल्ड करना है। ठीक है, ये हो गया फोल्ड। अच्छा, अब इसका जो ऊपर वाला जो फ्लैप है ना, उसको पकड़ के ये ऊपर वाले किनारे से जोड़ दो। अभी यहाँ पे गिफ्ट बना देंगे आगे और अंदर पपी बना देंगे। चलो, तो अब अपने अपने स्केच पेन्स ले लो और अब हम बनाते हैं गिफ्ट बॉक्स, डब्बा जिसमें है पपी अंदर। हाँ, तो उसको बनाने के लिए एक लाइन हम खींचेंगे इधर की साइड, स्ट्रेट लाइन, और एक लाइन ही खींचेंगे हम इधर की साइड। ये दोनों लाइनें बराबर सी होनी चाहिए ताकि अपन जब लाइन खींचे इसको जोड़ें तो ये डब्बा जैसा लग जाए। अपना अपने ऊपर वाली जोड़िए, मैं भी ऊपर वाली जोड़ी। ठीक है। अच्छा, अब ये ऊपर वाला जो है ना, ये ढक्कन जैसा है, तो इसके, रुको मैं बताती हूँ कहाँ। ये जो पेपर है ना, ऊपर की साइड, इस किनारी के ऊपर की साइड लाइन बनानी है। हाँ, ताकि खुले तो ऐसा लगे कि ढक्कन हटाया है। खुले तो ऐसा लगे कि ढक्कन खोला। ठीक है। अब इसके बीच में दो लाइन खींचेंगे, रिबन, और एक बनाएंगे बो, सुंदर सा। ये ऐसा गोल बनाएंगे एक, और एक इधर की साइड, इधर की साइड। मैं तो एक यहाँ पे गोला लगा दूँ, एक यहाँ पे गोला लगा दूँ। तो ये तो बन गया हमारा वो गिफ्ट का डब्बा। अब गिफ्ट के अंदर क्या है वो इधर बनाएंगे। ओके ओके। तो सबसे पहले यहाँ पर एक लाइन बनाएंगे जो इससे बड़ी होगी, जो नीचे लाइन खींची हुई है ना, उससे बड़ी होगी। हाँ, अच्छा, अब एक गोला बनाएंगे जो ऐसे रहेगा। पपी के लिए? पपी का पैर है ये, ऐसे ऊपर से ओवल करता हुआ। हाँ, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। ऐसे ही सेम टू सेम इधर की साइड से भी कर देंगे। हाँ, और इधर बना देंगे इसके छोटे छोटे टोस। ठीक है, अब ये डब्बे को पूरा करते हैं। पहले ये लाइन रिबन की पूरी करेंगे। ठीक है, ये वाली लाइन पूरी करेंगे और ये नीचे वाली। तो ये हो गया हमारा डब्बा पूरा। ओके। अच्छा, अब ये जो किनारी है ना, ये यहाँ पर ना थोड़ा सा ऊपर जाकर एक बनाएंगे ट्रायंगल, इस तरीके का, नोज के लिए। यहाँ पे बीच में, यहाँ पे बीच में इसके पैर है, यहाँ पे बीच में। यस, और बनाएंगे तो यू और बनाएंगे उसकी लंबी सी क्यूट सी जीभ, टंग। यस, अब बारी आ गई उसकी दो मोटी मोटी आंखें। ये एक मोटी आंख इधर और एक मोटी आंख इधर। उसके अंदर भी छोटे छोटे दो सर्किल कर देंगे और बाहर जो आउटर सर्किल है उसको भर देंगे।
ये बन गई इसकी दो क्यूट क्यूट Okay. आईज। अच्छा अब मुंह मैंने बना- eyelashes ओहो आपने गर्ल पपी बना दी, कोई बात नहीं, गुड। अब उसका मुंह बनाने के लिए ऐसे करके एक टेढ़ी सी फ्लैट सी टंग पे रखना पड़ेगा। टंग पे रुकना पड़ेगा क्योंकि ऐसा लगेगा जैसे यस वेरी गुड वेरी गुड। ठीक है, अब इसके बनाएंगे हम लंबे लंबे दो कान। ये देखो, एक कान तो इधर की साइड और सेम टू सेम एक कान इधर की साइड, और इन दोनों के बीच को जोड़ देंगे। बीच में ना ऐसा एक छोटा सा ना डब्लू सा बना देंगे, क्यूट से बाल इसके। वाह वेरी क्यूट, कितना क्यूट लग रहा है आपका वाला। अब इसकी बॉडी बना देंगे, यहाँ से जोड़ दो और यहाँ से जोड़ दो। नेकलेस। ओके मैं भी बना देती हूँ, मेरे को भी बनाना है। अच्छा आपने हार्ट पेंडेंट बनाया है, मैंने तो ऐसे गोल सा ही बना दिया, मुझे भी हार्ट बनाना था। चलो कोई बात। तो ये बन गया हमारा सरप्राइज। तो जब ये बंद है तो किसी को नहीं पता कि इसके अंदर क्या है? और जब हम खोलते हैं तो हमको पता चलता है कि इसके अंदर एक पपी है। हाँ। अब क्या करें? कलर। लेट्स कलर।